बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात। हेल्थ टिप्स इन उर्दू में आपकी बाजी परवीन खिदमत हाज़िर है। मैं आपको टीबी के बारे में बता रही हूँ, जो इसका इलाज बहुत ही मैं आपको आसान और बताती हूँ। जो कि टीबी के मरीज़ को इतनी तकलीफ़ होती है खांसी करने में, और बार बार सांस फूलता है सीढ़ियाँ चढ़ने में, और उनको इतनी कमज़ोरी लाहक हो जाती है कि लोग इंजेक्शन लगवाते हैं मरीज़ को, और खांसी उनकी ख़त्म नहीं होती है। हत्ता कि खांसी करते करते उनका खून भी आने लग जाता है। बलगम इतनी शदीद होती है कि वो खून आ जाता है बलगम के अंदर, और मरीज़ जो है बहुत परेशान हो जाता है, और घर वाले परेशान होते हैं कि खून क्यों आया बलगम में। तो बलगम की यही वजह है कि उनके जो रेशा बन रहा है अंदर खांसी कर करके, तो उनके गले में जो हमारे गले में जो खुराक निकलती है उसके अंदर वो चीरे पड़ जाते हैं, जिससे मरीज़ के वो जब वो बलगम थूकता है निकालता है तो वो खून लग के आ जाता है। तो वो मैदे में उसके कुछ नहीं होता, परेशान नहीं होए। गले की वजह से जो खांसी कर कर के खून निकलता है वो बलगम के साथ लग के मरीज़ जो थूकता है तो वो खून आता है। तो ख़वातीन हज़रात, इसकी आसानी के लिए मैं आपको नहायत ही आसान और आजमूदा नुस्खा बता रही हूँ, जो कि ये बहुत लोगों को फ़ायदा हुआ है इससे। और आप भी अल्लाह खुदा ना खास्ता किसी को ये मरीज़ में जो मुब्तला हैं टीबी का इलाज आप करवा रहे हैं डॉक्टर के साथ, उनके साथ साथ आप ये भी करके देखें, तो आप डॉक्टरी इलाज भूल जाएंगे और इसी नुस्खे को इस्तेमाल करते रहेंगे। ख़वातीन हज़रात, जो भी ये नुस्खा आपके सामने नज़र आ रहा है, ये सब पंसारी की दुकान पर आपको हर आसानी से मिल जाएगा। तो ख़वातीन हज़रात, टीबी के इलाज के लिए मैंने जो आपको ये नुस्खा बताया, मैं आपको इनके नाम भी बताती हूँ। ये देखें, ये उनाब है, जो कि बेर की शक्ल है इसकी, और ये रेड कलर की होती हैं बेर। इसको आपने उनाब, ये पंसारी की दुकान से आपने लेने उनाब। और ये है असगर लागोरी, जो कि ये लकड़ियाँ हैं, देखें देखने में ये लकड़ी हैं मगर ये बहुत फ़ायदेमंद हैं। ये मरीज़ को ताकत भी देंगी और उसकी जो बलगम खारिज हो रही है उसको भी कमी करेगी। और ये है, देखें, ये सिपस्तान है। इसके साथ आपको पत्ते भी वो देगा, जो पंसारी होगा पत्ते होंगे, डंडियाँ होंगी साथ में इसके, और ये भी साथ में होगा इस सामान में। तो जो पत्तियाँ हैं डंडे वो सब आपने ना इसके अंदर मिक्स कर लेनी है इसके साथ ही। वो पत्तियाँ होंगी और वो जो इस सिपस्तान के साथ जो ये पत्तियाँ देगा वो भी आपने साथ ही ले लेनी है, डंडियाँ भी ले लेनी है और ये भी चीज़ साथ ही लेनी है। वो आपको इकट्ठी सब चीज़ें मिला के देगा। तो आपने वो जो पत्ते और डंडियाँ वो भी साथ में सब कुछ मिला लेना है। और इनको आपने, ये देखें, ये सूरजजान शीरी है, ये देखें, ये बादाम की तरह की शक्ल होती है इसकी, ये वाइट होती है। देखिए ज़रा, ये नाज़रीन कोई इस तरह की होगी तो परेशान नहीं होएं, आप ले लें। और ये जो है बहुत फ़ायदेमंद है, और ये मरीज़ को बहुत ताकत देंगी, इनकी हड्डियों में जो कमज़ोरी हो जाती है उसके लिए फ़ायदेमंद है। और ये सूरजजान शीरी, ये असगर लागोरी, ये उनाब, और ये सिपस्तान, और ये देखें नाज़रीन हरड़ है। ये आपने हरड़ लेनी है। देखिए ये सख्त होती है, इसको ज़रा पीसने कूटने पीसने में ज़रा मुश्किल होगी, तो आपने ये हरड़ जो है आपने ये लेनी है। तो आपने ये सारी चीज़ें नाज़रीन हम वज़न लेनी है। आपने ये मरीज़ को जब देनी है तो आपने हम वज़न, ये 50-50 ग्राम अगर ली है तो आपने 50 ग्राम ही लेनी है। और आपने इसका अच्छी तरह पाउडर बना लेना है, जो कि मरीज़ आसानी से खा ले। तो नाज़रीन, जब आपने इसका पाउडर बना लिया तो आपने, मरीज़ जो अगर बहुत ही कमज़ोर है, नहायत कमज़ोर है, तो आपने उसको आधा चम्मच तीनों टाइम आपने दूध के साथ देना है कमज़ोर मरीज़ के लिए। अगर कोई मरीज़ थोड़ा सेहतमंद है, जो बर्दाश्त करने की ताकत रखता है, तो आप उसको पानी से दे दें। और जो कमज़ोर इंसान है आप उसको दूध से दें, नीम गर्म दूध से आपने इसका पाउडर बना के आपने टीबी वाले मरीज़ को देना है। और ये जो है आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद ये चीज़ें हैं नाज़रीन, आप देख सकते हैं। और ये कम अज़ कम आपने 3 माह तक इलाज करना है इसका, क्योंकि मरीज़ का अगर जो ज़्यादा टीबी का मरीज़ है, बहुत ज़्यादा देर तक की टीबी है, और आपको दवाइयाँ कराते कराते इलाज आप थक गए हैं और आराम नहीं आ रहा, टीबी के मरीज़ के लिए आपने ये चीज़ें, इनको अच्छी तरह पाउडर बना के आपने आधा चम्मच दूध या पानी से देना है। जो कमज़ोर बंदे हैं उनको आपने दूध से देना है, और जो ज़्यादा सेहतमंद है तो उनको आपने पानी से, नीम गर्म पानी से, नीम गर्म दूध से इन दोनों मरीज़ों को देना है। जो मोटे हैं वो दूध से दें, जो पतले हैं उनको दूध से दें, जो मोटे हैं उनको आपने पानी से देना है। तो ख़वातीन हज़रात, देखिए कितने बहुत से नुस्खे होते हैं जो बहुत बड़े बड़े होते हैं, जो कि दवाई के खाने के में मुश्किल होती है, नाम लेने मुश्किल होते हैं, और दवाई की पहचान भी नहीं होती। तो ख़वातीन हज़रात, मैं आपको दवाई की पहचान भी बता रही हूँ, जो कि बहुत आसानी से आप इन दवाइयों को देखकर, आप जब दुकानदार के पास जाएँ तो आपको आसानी से आप ये दवाई ले सकते हैं। तो आपकी पहचान होएगी कि हमने ये चीज़ देखी है। तो नाज़रीन देखिए, आप जब ये दवाई लेंगे तो आपको आसानी होगी लेने में भी, ताकि दूसरा कोई बंदा आपको गलत चीज़ ना दे दे, जो कि मरीज़ को फ़ायदा ही ना हो। फ़ायदा क्या, फिर वो चीज़ें
पीस के खिलाने की कहे और फिर आप कहेंगे बाजी परवीन ने तो नुस्खा बताया, मैं फ़ायदा नहीं हुआ, क्योंकि वो 2 नंबर चीज़ें होंगी तो फिर आपको फ़ायदा कहाँ से होगा। आप ये देखें चीज़ें, इनको गौर से देखें, इनको आप अपने मोबाइल में वीडियो बना के ले जाएँ, वहाँ जाके आप मिलाएँ, देखें ये सब चीज़ें हमने ये देखी हैं। और इसके अंदर मैं बता रही हूँ आपको पत्ते भी देंगे, लकड़ियाँ सी होंगी वो भी आ जाएंगे, आपने वो सब ले लेनी है। ये नहीं कहें कि यही है हमारे पास, ये हम देख रहे हैं यही है, इसके साथ पत्ते और लकड़ियाँ भी होती हैं, वो मैं आपको किसी और वीडियो में दिखा दूँगी, किसी के ऊपर खांसी होगी। तो नाज़रीन जो ये होता है मरीज़ टीबी का, उसको खांसी बहुत होती है, तो इसलिए मैंने ये खांसी की भी और उसकी कमज़ोरी की भी और उसके बलगम ख़त्म करने की भी, ये सब चीज़ें उसके लिए बहुत फ़ायदेमंद हैं। और आप मेरी वीडियो को देखकर कमेंट ज़रूर करें, दूसरों को भी दिखाएं, बताएं, और ये सदका जारिया भी है दूसरे मरीज़ों को बताना, ताकि आपको फ़ायदा होगा, आप दूसरों को बताएंगे, वो आपके लिए दुआ करेगा, मैं भी आपके लिए दुआ गो हूँ। अपनी बाजी परवीन को इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।